नमस्कार दोस्तों, काम की बातों के अंतर्गत आज मैं आपको ये बताऊंगा कि अगर जीवन में आपको ये चुनने को मिले कि जीवन में सफलता का एकमात्र मंत्र क्या है, तो आप सोच में पड़ जाएंगे। जीवन में सफलता का अगर एक मंत्र आप जानना चाहें तो सोचिए। चलिए छोड़िए, मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों, जिंदगी में कभी भी किसी भी बात पर झूठ नहीं बोलना चाहिए। ये सुनकर आपको बड़ा आश्चर्य आएगा। जीवन में अगर आप सच्चे हैं तो जीवन में अपार संभावनाएं हैं। सफलता के लिए बहुत सारे रास्ते हैं, लेकिन इसके लिए आपको सच्चा होना पड़ेगा। मेहनत, मुकद्दर, ईमानदारी, ये सारी चीजें बाद में आती हैं। महत्वपूर्ण यह है कि आपको सच्चा होना पड़ेगा। सच किसी भी रूप में हो हारता नहीं है। पापी का अंत बुरा होता है, चाहे वो कितनी ही सफलता क्यों ना प्राप्त कर ले, और सच्चा व्यक्ति चाहे कितने दुख क्यों ना उठा ले, जीवन की सफलता को जरूर छूता है। जो स्थिर है वो सच है, जो स्थिर नहीं है, जो विनाशकारी है, वो झूठ है। अब ये आप पर निर्भर है कि आप क्या अपनाते हैं। बहुत सारे लोगों को मेरी बात समझ में नहीं आएगी, क्योंकि आजकल का जमाना है कि व्यक्ति हर बात पर झूठ ही बोलता है। जीवन का हर शास्त्र, जीवन का हर गुरु हमें यही समझाता है कि सच बोलिए, सच को अपनाइए, आपको सच्चा होना पड़ेगा। झूठ से आप अपने को धोखा देते हैं, दूसरे को नहीं। और जीवन में अगर आपको सफल होना है तो आपको सच्चा होना ही पड़ेगा। ये जीवन की सफलता का पहला एकमात्र मंत्र है। अब एक एग्जाम्पल ले लीजिए। अगर आप सुबह टहलने जाते हैं और आपने अलार्म लगा रखा है, अलार्म बजता है तो आपके मन में आता है कि 5 मिनट और सो लूं। आपने अपने आप को धोखा दिया, आपने अपने आप को झूठ बोला, और फिर आप 8 बजे उठे तो आप अपने आप से कहेंगे चलिए मैं कल से देख लूंगा, मैं कल से वॉक पर चला जाऊंगा। ये सीधे सपाट शब्दों में मैंने आपको अपनी बात बता दी। आप इसे जीवन में अनुभव कीजिए, मेरी बात आपको सही लगेगी। सच किसी भी रूप में हो हारता नहीं है। पापी का अंत बुरा होता है, चाहे वो कितनी ही सफलता क्यों ना प्राप्त कर ले, और सच्चा व्यक्ति चाहे कितने दुख क्यों ना उठा ले, जीवन की सफलता को जरूर छूता है। तो जो स्थिर है वो सच है, जो स्थिर नहीं है, जो विनाशकारी है, वो झूठ है। अब ये आप पर निर्भर है कि आप क्या अपनाते हैं। फैसला आपको करना है। अपना बहुत ध्यान रखें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, खुश रहें। धन्यवाद।